माज़ा सामीना ग्राम ये कदर पतोकी में शदी हाल में एक वाक़ पेश आया जो ओ और बरबरीत की इंतहा को छूने वाला वाक़ है कि एक अशरफ नामी शख्स गरीब अपने बच्चों के पेट पालने की खातर मामूल के मुताबिक रोज़ाना पापड़ बनाता है और वो फरोखत करने के लिए बाय गली मोहल्लों में निकलता है वो अपने मामूल के मुताबिक पापड़ बनाकर निकला एक शादी हाल के बाहर खड़े होकर वो अपनी रोज़ी रोटी कमाने की खातर वो पापड़ बेचता है बारात के साथ आने वाले लोग किसी बात पर उसको जदोकोब का निशाना बनाते हैं और उसको कत्ल कर देते हैं और फिर बेहिसी की इंतहा जुल्म और बरबरीत की इंतहा ये है कि कत्ल करने के बाद लाश को में कर वही लाश पड़ी हुई है और पास बैठे हुए बड़े फखर के साथ खुशी के साथ बेगम होकर खाने खाए जा रहे हैं और पास लाश पड़ी हुई है ऐसे वाकयात इंसानियत के सरों को शर्म से झुका देते हैं इसीलिए जब इंसान अपने मकाम और मर्तबे से गिर जाता है जब इंसान अपनी असलियत को भूल जाता है तो अल्लाह का कुरान उस इंसान के बारे में कहता है उलाय के कल नाम हम अजल ये जानवर हैं बल्कि जानवरों से भी नीचे गिरे हुए हैं ये जानवरों से भी गिर गए हैं क्योंकि इंसान बहुत बुलंद वाला मरतबे और मकाम वाला है अगर ये अपने मकाम को अपने मरतबे को अपनी असलीत को भूल जाए तो फिर ये जानवरों से भी नीचे गिर जाता है और आज हम ऐसे वाकयात को देखकर सुनकर यकीन जानिए जब अपने गरीबानों में जानते हैं तो मुसलमान तो दूर की बात अपने आप को इंसान कहते हुए भी अपने बदन से बदबू आती है और सर शर्म से झुक जाता है हम क्या हम मुसलमान हैं हम नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का नाम लेने वाले हैं रसूल अल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की रिसालत के लिए रसूल अल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की खत्म नबूवत के लिए रसूल अल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का मिलाद मनाने के लिए हम सड़कों पर बड़े जोश दिखाते हैं और बड़े बेबाक नारे लगाते हैं कि श्क रसूल में जान भी कुर्बान है लेकिन क्या हम अपने घरेवालों में जहांग के देखें इश्क रसूल इस चीज का नाम है कि आज हमारे अंदर से इंसानियत मर चुकी है रसूल अल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने हमें कैसा माशरा दिया था कैसा इस्लाम दिया था रसूल सल्लाह मुझे और आपको वो इस्लाम देकर गए जिसमें अमीर और गरीब को बराबर कर दिया काले और गोरे के फर्क को खत्म कर दिया बरादरियों के फर्क को ख़त्म कर दिया अमीर गरीब के फर्क को खत्म कर दिया बादशाह और रिया के फर्क को ख़त्म करके अल्लाह दीन दे कर गए हमने कितना उस दिन को अपनाया आज दिन से दूरी आज दिन से हम लोग इतने दूर हो गए कि आज बेहसी की इंतहा हो गई कि आज पास लाशें पास पड़ी हुई हैं और हम पेट भर रहे हैं कम अज कम जानवर भी ऐसे नहीं करते जैसे आज हम कर रहे हैं जानवरों के अंदर भी इतना एहसास होता है इतना दर्द होता है हमारे अंदर इतना दर्द भी नहीं रहा मन قتل النفس بغير نفس او فساد في الارض فكانما قتل الناس جميعا من احياها فكانما احيا الناس جميعا अल्लाह का कुरान कहता है जिसने एक जान का कत्ल किया एक जान को बे बगैर किसी वजह के कतल किया गया उसने सारी इंसानियत का जनाजा निकाल दिया सारी इंसानियत को कतल कर दिया और जिसने एक जान बचाई एक जान बचाने में अपना किरदार अदा किया उसने सारी इंसानियत की जान बचा ली कम अज कम हम अगर जुल्म के खिलाफ जंग नहीं लड़ सकते तो अपना किरदार अदा कर सकते हैं इंसानियत को बचाने में वो अखलाक के जरिए से हो वो बर्दाश्त के जरिए से हो वो मोहब्बत के जरिए से हो वो भाईचारे के जरिए से हो वो आपस की मोहब्बतें बांटने के जरिए से हो हम आपस में जब तक भाई भाई, भाई बनेंगे आपस में अखवत के रिश्तों को आम करेंगे कायम करेंगे तो ये वाक़ थमेंगे नहीं तो फिर हमारे अंदर से इंसानियत मर चुकी है हम इंसान गिरवाने के काबिल ही नहीं हैं हम इतने गिर चुके हैं कि आज एक गरीब अपनी मेहनत के लिए जब निकलता है तो उसको अपनी जान का तहफ नहीं मिलता आज उस पापड़ बेचने वाले अशरफ जिसके साथ ये नारवा सलूक किया गया उसके बच्चों का कौन कफील बनेगा उसके यतीम बच्चों के सर पर कोई हाथ रखेगा आज उसकी बेवा के सर पर कोई दस्त शपथ रखने वाला कोई मिलेगा कोई नहीं है कोई नहीं मिलेगा क्योंकि हम तो अपने आप को मुसलमान करवाने वाले हैं हम तो अपने आप को के रसूल कह, कहते हैं कोई है हमें इश्क रसूल के दावे से पीछे करके दिखाई मुआजत सामी नगर में कदर दावा ये इश्क हमें नहीं बचा सकता अमली मैदान में कूदना लाजिम और जरूरी है अमली मैदान में आना पड़ेगा इसी तरह गुजश्ता दिनों एक बाप अपनी मासूम कली को इसलिए गोलियां उसके सीने में ठोस देता है कि मेरी बच्ची क्यों पैदा हुई बच्चा क्यों नहीं पैदा हुआ ये ऐसे वाकत मासूम बच्चियों के साथ रेप के वाकत मासूम जानों को बगैर किसी वजह के देश में आकर कत्ल कर देना ये इस्लाम से दूरी है इस्लाम से दूरी है सिर्फ दावा ये इस्लाम है दावा मुसलमानियत है अमली मैदान में हम जीरो हैं जीरो जिसकी वजह से हम इंसानियत की लकीर से नीचे गिर गए बहुत दूर चले गए हैं हमें और अब हमें इंतजार करना पड़ेगा कि आसमान से पत्थर बरसे आसमान से आग बरसे जो म हमने अपने माशरे में कायम कर दिया है कुछ गुना ऐसे हैं जिनकी सजा दुनिया में मिलती है उनमें एक एक गुना झुलम भी है जुल्म ऐसा गुना है जिसको रबालमीन दुनिया में ही जालिम माशरे को अल्लाह ताला दुनिया में निशान इबरत बना देता है जालिम ाल माशरा कभी भी जुल्म के ऊपर कायम नहीं रह सकता मजलूम चाहे काफिर ही क्यों ना हो मजलूम की आह रब के अर्श को हिला के रख देती है हम अपनी अना अपना गुस्सा अपना तकबर में आकर हम इंसानियत को ऐसे रोन देते हैं जैसे च्यूटी को रोन दिया जाए आज एक इंसान का कत्ल करना इतना आसान हो गया है जैसे च्यूंटी को मार देना आसान है च्यूटी को मारना फिर कुछ ख्याल किया जाता है लेकिन इंसान को कत्ल करना आज के दौर के अंदर इतनी भी इंसान की कदर कीमत नहीं रही ने नगराम कदर ये वाक़ तब रोनम होते हैं जब हम इस्लाम से दूर होते हैं हम अपने असलाफ से दूर हो गए अपने मराक से दूर हो गए अपनी मसाजद जो हमारे किरदार को किरदार को संवारने का काम करने वाले इदारे थे जो हमारे अखलाक बनाने वाले इदारे थे जहाँ से तालीम और तरबियत की की रोशनी हमारे माशरे में बिखरती थी जहाँ से दर्स व तदरीस के दर्स व तदरीस का इलम दिया जाता था आज हम उन खानकाओं उन मसाजिद उन दीन के हलकों के करीब जाना अपने लिए हार समझते हैं जिसकी वजह से आज शिद्दत पसंदी आज बर्दाश्त का ना होना और गुस्से का हाई हो जाना अनापरस्ती तकबर व गुरूर और फिर सबसे बढ़कर लालच बेहिसी और अपनी ज़ात अपनी अपनी ज़ात को नफा पहुँचाने की लालच ने हमें यहाँ लाकर खड़ा कर दिया कि आज हमें आंखों में सिर्फ अपना फायदा नजर आता है बाकी सब हमारे नज़दीक हमारे सामने सारी दुनिया हमारे सामने ऐसे है जैसे ऐसे आज इंसान ऐसे बन गया है कि वो चाहता है कि लालच के अंदर इतना आगे चला गया है बेहसी के अंदर इंसान इतना आगे चला गया है कि वो कहता है कि सारी दुनिया को खा जाऊं और दुनिया वालों को एक नवाला एक लुकमा भी न मिले मैं सबको ले सबका लेकर अकेले खा जो हमें दीन समझना पड़ेगा हमें दीन के करीब आना पड़ेगा हमें इस्लाम को हकीकी मानों में अपनाना पड़ेगा सिर्फ दावों तक महदूद इस्लाम को नहीं रखना पड़ेगा दावों तक इस्लाम ना रखें हम हम इस्लाम को अपनाएं इस्लाम वाले बने रबुलमीन हमें माफ़ करें हम बहुत जालिम हैं बहुत जालिम हैं हम रब की बारगाह में तो बात आए हूँ रबालमिन हमें माफ़ करे और हमें इंसानियत का दर्द हमारे सीनों में पैदा फरमाए